सॉल्व प्रॉब्लम 30 सेकेंड। सेटिंग में आना है। सेटिंग में आपको एक्सेसिबिलिटी सर्च करना है। एक्सेसिबिलिटी सर्च करने के बाद आपको उस पर ओके कीजिए। एक्सेसिबिलिटी पे एक्सेसिबिलिटी ऑन करने के बाद हेयरिंग पे आ जाइए आप। हेयरिंग पे आने के बाद इसको ना लेफ़्ट ज़्यादा करना है ना राइट ज़्यादा करना है। इसको आप बीच सेंटर में रहने दीजिए। और ये मोनो ऑडियो जो लिखा है उसको आपको छेड़छाड़ नहीं करना है। इसको ऐसे ही रहने दीजिए, ऑन ही रहने दीजिए। उसको आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। दोनों कान में सुनाई देगा आपके।